السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب الكبائر وعلامات النفاق وقول الله عز وجل الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة وقوله فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلف الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله أي الذنب أكبر عند الله قال أن تدعو لله ندا وهو خلقك قال ثم أي قال أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك قال ثم أي قال أن تزاني حليلة جارك فأنزل الله تصديقها والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون الآية متفق عليه. قابل احترام ناظرین و سامعین, جیسا کہ آپ سبھی بخوبی واقف ہیں, یہ جو ہمارا درس حدیث زجاجۃ الوصابی ہے الحمدللہ تسلسل کے ساتھ جاری و ساری ہے, اور یہ حدیث پاک کی ایک معتبر و مستند کتاب جس کو تالیف کیا ہے حضرت محدث دکن سیدنا عبداللہ شاہ نقشبندی مجددی قادری رحمۃ اللہ علیہ نے, الحمدللہ اس کا پہلا باب کتاب الایمان کا مکمل ہو چکا ہے. اب یہاں سے دوسرا باب, باب الکبائر و علامات النفاق کا آغاز یہاں سے ہے. یعنی اس باب میں کبیرہ گناہوں کے بارے میں اور نفاق کی علامتوں کے بارے میں بیان کیا ہے, اور صاحب زجاجۃ المصابیح کی یہ عادت شریفہ ہے کہ آپ مضمون کے آغاز سے پہلے اس سے متعلقہ جو قرآنی آیات ہیں اس کو آپ ذکر فرماتے ہیں. تو لہذا آپ نے دو آیتوں کو یہاں پر کوٹ فرمایا ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ وہ لوگ جو گناہ کبیرہ ان سے بچتے ہیں اور بے حیائیوں سے بچتے ہیں سوائے چھوٹے گناہ کے, یقیناً اللہ رب العزت کی جو مغفرت ہے بہت زیادہ وسیع ہے. اور دوسری آیت ہے کہ اللہ نے ان کے پیچھے ان کے دلوں میں نفاق کو لے آیا اس دن تک جس دن وہ اللہ سے ملاقات کریں گے, اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کی وعدہ خلافی کی ہے, اور اس وجہ سے کہ وہ لوگ جھوٹ بولا کرتے ہیں. تو عزیزان محترم, نفاق کی دو بڑی علامتیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں, پہلا وعدہ خلافی کرنا اور دوسرا جھوٹ بولنا. تو لہذا یہ دو اعمال ایسے ہیں جو منافقوں کی بڑی علامتیں بیان کی گئی ہیں, تو لہذا ہر مسلمان کو ان دو چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. عزیزان محترم, اب اس باب میں کبیرہ گناہ کیا ہیں اس کے متعلق بیان کیا گیا ہے. آئیے سب سے پہلے ہم اس کے تھوڑی تفصیل کی طرف ہم چلتے ہیں. عزیزان محترم, گناہ دو قسم کے ہیں, جیسے ہم سنتے ہیں گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ. گناہ کبیرہ یعنی کہ بڑا گناہ, گناہ صغیرہ یعنی کہ چھوٹا گناہ. گناہ کبیرہ وہ ہے کہ جو توبہ کے ساتھ ہی معاف ہوتا ہے, شرط یہ ہے کہ توبہ کی جائے تو ہی وہ معاف ہوتا ہے. اور صغیرہ گناہ وہ ہے جو چھوٹے چھوٹے نیکیوں سے اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے اس کو معاف فرما دیتے ہیں. جیسے کہ وضو کے تعلق سے آیا ہے کہ وضو کرنے سے بندے کے گناہ جو ہے سنا وہ مٹ جاتے ہیں, اعضاء سے اس کے ختم ہو جاتے ہیں. اور اسی طریقے سے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانے سے, کسی کو سلام کرنے سے یا کسی کی مدد کرنے سے, الغرض یہ چھوٹے چھوٹے جو نیکیاں ہیں اللہ رب العزت اس کی برکت سے گناہ صغیرہ کو معاف فرما دیتا ہے. لیکن گناہ کبیرہ کے لیے شرط یہ ہے کہ وہاں پر توبہ کی جائے. اب گناہ کبیرہ کہتے کس کو ہیں, تو اس کے متعلق شارحین بیان فرماتے ہیں کہ گناہ کبیرہ وہ ہے کہ جس کی سزا بھی بہت زیادہ بڑی ہو, یعنی کہ نص قطعی میں جس کی سزا بیان کر دی گئی ہے, جس کی سزا واضح طور پر نص قطعی میں بیان کر دیا گیا ہے, جیسے زنا کے بارے میں ہے. اور اسی طریقے سے دیگر گناہ کبیرہ ہے کہ جس کی نص قطعی میں جو ہے سنا سزا کو بیان کر دیا گیا ہے, تو پھر وہ گناہ گناہ کبیرہ کہلاتا ہے. یا پھر بتلایا گیا کہ گناہ کبیرہ وہ ہے کہ جس پر شارع نے جو ہے سنا وعید بیان فرمائی ہے, گناہ کبیرہ اس کو کہتے ہیں. یا پھر بتلایا گیا کہ گناہ کبیرہ وہ ہے کہ جس پر شریعت میں سزا مقرر کی گئی ہے, جیسے کہ زنا کرنے سے کوڑے مارنے کی سزا ہے, چوری کرنے سے ہاتھ کاٹنے کی سزا ہے. تو لہذا شریعت نے جس پر سزا مقرر کیا ہے تو پھر اس کو گناہ کبیرہ کہتے ہیں. یا پھر بتلایا گیا بعض مقامات پر گناہ کبیرہ وہ ہوتا ہے جو اشخاص کے اعتبار سے ہوتا ہے, جیسے کہ بتلایا گیا کہ اچھوں کی نیکیاں یہ جو ہے سنا مقربین کے جو ہے سنا یہ گناہ ہوتے ہیں. اور اسی طریقے سے گناہ جو ہوتا ہے کبیرہ, وہ کبھی
मफ़ूल यानी कि जिसके साथ वो किया जा रहा है उसके अतबार से वो गुनाह गुनाह कबीरा होता है। जैसे कि मिसाल के तौर पर सादात किराम और उलमाए किराम की ये तौहीन करना ये गुनाह कबीरा है, बरखिलाफ़ इसके कि आप अगर किसी जाहिल की नावाकिफ़ शख्स की अगर आप इहानत करते हैं तो ये उतना बड़ा गुनाह नहीं है कि जितना सादात और उलमा की तौहीन करना है। और इसके उनवान पर इब्ने हजर अलैहिर्रहमान ने एक बहुत ही नफीस किताब आपने तालीफ़ फरमाई है जिसका नाम अज़्ज़वाजिर अनिल कबाइर है। आपने मुफस्सलन उसमें जो है ना इसके मुतालिक बयान फरमाया है। और शारहीन ने यह भी फरमाया है कि हर गुनाह वो बड़ा है अगर हम अल्लाह की अजमत की तरफ हम देखेंगे, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी उसमें है, अगर ये एतबार से अगर हम देखेंगे तो भी हर गुनाह ये गुनाह कबीरा है। गुनाह सगीरा भी कबीरा है और गुनाह कबीरा भी कबीरा ही है, क्योंकि अल्लाह की अजमत के पेश नज़र। तो लिहाजा इसीलिए सूफिया बयान फरमाते हैं अल्लाह की नाफरमानी है तो बस फिर वो बड़ा गुनाह है, ना उसमें गुनाह सगीरा की कोई क़ैद है ना कबीरा की। और बतलाया गया कि ला सगीरता माल इसरार वला कबीरता माल इस्तिगफार, यानी कि जो गुनाह आप बार बार करते हैं इसरार करते चले जाते हैं तो फिर वो गुनाह गुनाहें सगीरा नहीं बल्कि गुनाह कबीरा हो जाता है। यानी गुनाह सगीरा को अगर आप इसरार के साथ करें बार बार करें तो फिर वो सगीरा जाकर कबीरा हो जाता है। और वला कबीरता माल इस्तिगफार यानी कि बतलाया गया कि इस्तिगफार के साथ गुनाह कबीरा नहीं रहते, यानी कि वो माफ़ हो जाते हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गुनाह कबीरा को शारहीन बयान फरमाते हैं कि वाज़े तौर पर गुनाहों की तादाद को बयान नहीं किया गया है कि कितने गुनाह गुनाह कबीरा है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गुनाह कबीरा को गुनाह ज़गीरा में छुपा दिया है, गुनाहों में अल्लाह ने छुपा दिया है, इस वजह से ताकि बंदे मोमिन हर गुनाह से वो डरते रहे बचते रहे, कहीं ये गुनाह कबीरा ना हो तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जैसना वईद और उसकी सज़ा मेरे लिए हो जाएगी। लिहाजा बंदे मोमिन हर गुनाह से बचते रहे इस खौफ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गुनाह कबीरा को गुनाहों में छुपा दिया है। हदीस पाक है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस पाक के रावी हैं। आप इरशाद फरमाते हैं कि एक आदमी ने पूछा कि अय्यु ज़म्बी अकबर इंदल्लाह, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है, सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अन तद्उवा लिल्लाहि निद्दन व हुवा खलक़का, कि तुम अल्लाह के लिए किसी को हमसर बनाओ, अल्लाह का किसी को बराबर बनाओ, व हुवा खलक़का यानी कि हालांकि अल्लाह ने तुमको पैदा किया है, अल्लाह ने जब तुमको पैदा किया है तो फिर वही मुस्तहक है कि उसकी इबादत की जाए, उसकी बंदगी की जाए, उसी को पूजा जाए, वही ज़्यादा मुस्तहक है तुम्हारी इबादतों का। तो फिर इसके बावजूद भी अगर कोई शख्स अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराता है तो फिर ये सबसे बड़ा गुनाह है। अज़ीज़ान मोहतरम, गुनाह कबीरा की फहरिस्त में सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। तो लिहाजा हर इंसान को, हर मुसलमान को जैसे ना इस गुनाह से बचने की ज़रूरत है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के साथ किसी को बराबर यानी हमसर बनाना ये सबसे बड़ा गुनाह है। और दूसरा बतलाया गया ثم قال اي قال ان تقتل ولدك خشيه ان يطعم معك, कि दूसरा कबीरा गुनाह ये है कि तुम अपनी औलाद को कत्ल कर दो नाहक के इस खौफ से कि वो तुम्हारे साथ बैठकर खाएगी। अज़ीज़ान मोहतरम, कत्ल तो ये एक बहुत बड़ा गुनाह है ही है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर औलाद के ज़िक्र को, औलाद का ज़िक्र यहाँ पर किया गया है। इसकी वजह यह बतलाई है कि गुनाह कबीरा में सबसे बड़ा गुनाह एक मुसलमान जैसे सुना जान का कत्ल करना है बग़ैर हक के, लेकिन औलाद का जो कत्ल है वो बड़ा गुनाह है तमाम गुनाह कबीरा में, क्योंकि यहाँ पर वो गुनाह के साथ कत्ल के गुनाह के साथ और एक गुनाह भी यहाँ पर है, वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से नाउम्मीदी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी को पैदा फरमाता है तो फिर कुरान की आयत है वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ी इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, कि ज़मीन पर कोई चौपाया नहीं है मगर, ज़मीन पर कोई जानदार नहीं है मगर उसका रिस्क अल्लाह के ज़िम्मे है। तो जब अल्लाह के अल्लाह ने जो है सुना रिस्क की ज़िम्मेदारी ले ली है तो फिर अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद होकर अगर बंदा ये समझता है कि मैं इसके रिस्क का कहाँ से इंतज़ाम करूँगा, इस खौफ से अगर वो कत्ल करता है तो फिर नाहक कत्ल करना ये भी एक गुनाह है। और इसी तरीके से अल्लाह की रहमत से मायूस होकर नाउम्मीद होकर जैसा कत्ल करना ये भी एक उसके साथ दोहरा गुनाह है। और दूसरा बतलाया गया थुम्मा क़ाला अय्युन, फिर कौन सा गुनाह सबसे बड़ा है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अन तुज़ानिया हलीलत जारी का, कि तुम्हारे पड़ोसी के बीवी के साथ जो है सुना तुम जिना करो।
अजीज़ान महतरम, ज़िना तो ये भी एक बहुत बड़ा गुनाह कबीरा ही है, लेकिन इसके बावजूद अब पड़ोसी वो होता है कि जिसके ऊपर एतबार होता है, जिसके ऊपर भरोसा किया जाता है। तो लिहाजा अगर कोई शख्स इस भरोसे का नाजायज़ इस्तेमाल कर कर इन गुनाह का अगर इर्तिकाब करता है, तो फिर ये भी यहाँ पर भी दोहरा गुनाह है। इसीलिए खुसूसन ताकीद के साथ यहाँ पर इस गुनाह को भी बयान किया गया है कि तुम तुम्हारे पड़ोसी के बेसुना बीवी के साथ तुम ज़िना करो। फ़अनज़लल्लाहु ताला तस्दीक़हु, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस कौल के बारे में तस्दीक जैसा कुरान की आयत से फरमाई है, वल्लज़ीना ला यदउना मअल्लाहि इलाहन आखर वला यक्तुलूना नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक्की वला यज़नून। तो ये आयत मुबारक आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस मुबारक फरमान के मुतालिक जैसा तस्दीक के तौर पर अल्लाह ने कुरान में नाजिल फरमाई है। अज़ीज़ान महतरम, हज़रत मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह आप ये इरशाद फरमाते हैं कि गुनाह वो है कि जिसकी शरीयत में मजम्मत बयान की गई है, जिसके करने वाले की मजम्मत बयान की गई है। और आप इरशाद फरमाते हैं कि उसकी चार किस्में हैं। एक तो वो है कि जो बिला तौबा के यानी बग़ैर तौबा के वो माफ़ नहीं होता, और वो कुफ्र और शिर्क है, यानी कि कुफ्र और शिर्क वो है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको तौबा के बग़ैर माफ़ नहीं करता। जैसे कुरान में अल्लाह का ऐलान भी है, इन्ना अल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिर्क के अलावा हर गुनाह को माफ़ फरमाता है। तो फिर कुफ्र और शिर्क ये ऐसा गुनाह है कि बग़ैर तौबा के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको माफ़ नहीं फरमाती। और दूसरा गुनाह वो है कि इस्तिग़फ़ार की वजह से उसकी मग़फ़िरत की उम्मीद की जा सकती है, और वह गुनाह सग़ीरा है। और तीसरा गुनाह वो है कि जो बग़ैर तौबा के भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मशीयत के तहत जैसा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको माफ़ फरमा सकते हैं, जैसे कि अल्लाह के हुकूक़ हैं। अल्लाह के हुकूक़ को अगर कोई बंदे मोमिन अदा नहीं करता, अल्लाह अपने फ़ज़्ल व करम से अगर उसको माफ़ फरमाना चाहता है तो फिर उसको माफ़ कर सकता है। और चौथा गुनाह वो है कि बतलाया गया कि जो आदमियों का जो हक़ होता है, तो फिर उसको जो है सुना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ नहीं फरमाता। उसको माफ़ करने के तरीक़े ये हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है सुना आखिरत में उसको किसी सवाब की जो है सुना बशारत देकर उसको राज़ी कर लेगा, या फिर वो शख्स उस दुनिया में ही उससे जो है सुना उस चीज़ को हलाल कर ले, या फिर उसका बदला दे दे, या फिर मिनवान वही चीज़ जो है सुना साहिब हक़ को अदा कर दे। या फिर बतलाया गया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फ़ज़्ल व करम से जो है सुना उस साहिब हक़ को राज़ी फरमा कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस जो है सुना गुनाहगार किए गुनाह कबीरा को माफ़ फरमाएगा। तो ये चार किस्म के गुनाह हैं। तो अज़ीज़ान महतरम, गुनाह कबीरा की जो तादाद है इसके बारे में भी इख्तलाफ़ है कि कोई किसी ने 7 बयान किया है, किसी ने 70 बयान किया है, किसी ने 700 बयान किया है। अलगर्ज़ मुतय्यना तौर पर नहीं कहा जा सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको गुनाहें दूसरे और गुनाह सगीरा में जैसा अल्लाह ने उसको छुपा दिया है, ताकि बंदे मोमिन हर जैसा हर गुनाह को जैसा करते वक्त ये खौफ से कि कहीं ये गुनाह कबीरा ना हो उससे अपने आप को बचाए रखे। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है, मौला करीम हमको अहादीस शरीफा पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, और गुनाह कबीरा और गुनाह सगीरा के इर्तिकाब से मौला हमारी हिफाजत फरमा। आमीन वमा अलैना।